हेलो गाइज, ये डिस्कवर 125 DTSI है। हम लोग इसका इंजन असेंबल कर रहे हैं, तो इसमें बताने का प्रयास करूँगा। देख लीजिए, ये क्या है, इसको मैग्नेट बोलते हैं। ये मैग्नेट है। इसके पीछे जो ये लगता है वन वे, जो इंजन को नचाता है। जब सेल्फ हम लोग से स्टार्ट करते हैं तो यही इंजन स्टार्ट करके और फिर छोड़ देता है। ये इसमें और सामान अभी लगेगा, गोली लगता है। देखिए एक इसमें है, गोली लगता है। ये देख लीजिए, सब एकदम फिनिशिंग धोया है, क्लीन एकदम फ्रेश। इसमें हम लोग क्लच प्लेट नया डाल रहे हैं। क्लच प्लेट बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इंजन काम कर रहे हैं, इंजन जब काम करते हैं तो क्लच प्लेट बदलना एकदम ज़रूरी है। देख लीजिए, गैप इसका 4 गो इसमें रहेगा क्लच प्लेट, और एक ये जो घाट दिया हुआ है एक इसमें फंसेगा। देखिए ये फंस गया। चलिए वाशर डालिए। देखिए नट इसमें, देखिए नट बता रहे हैं हम। ये जो नट लगता है उल्टा गुना का है, तो इसमें हम कैसे पहचानेंगे कि उल्टा है या सीधा है। इसमें जो घाट दिया हुआ है, ये रे घारी, इसी से पहचान होता है ना। उल्टा घाट दिया रहेगा तो उल्टा है, और घाट नहीं दिया रहेगा तो सीधा है। तो देखिए जी, लगाइए। चलिए जी, कसी क्या बात हो गई लगल सही कहत रे ना। देखिए स्प्रिंग लग गया है। इसमें ऊपर से होल्डर डालेंगे, इसको सेट करके क्लच कवर कस दिया जाए।